दोस्तों, जब कभी हमको या हमारे परिवार वालों में से किसी को खांसी होती है तो ज़्यादातर क्या करते हैं, केमिस्ट शॉप पे जाते हैं, मेडिकल स्टोर पे जाते हैं और वहाँ से कफ सिरप परचेज कर लेते हैं। कई बार तो कफ सिरप लेने से हमारी खांसी ठीक हो जाती है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आप कई सारे कफ सिरप का उपयोग कर लेते हैं लेकिन खांसी आपकी सही नहीं होती है। तो इसका क्या कारण है? इसका कारण कफ सिरप का ख़राब होना नहीं है। इसका कारण यह है कि जो आपकी खांसी है वो कई प्रकार की होती है। आप जो कफ सिरप लेके आते हैं ये उस प्रकार की खांसी पर सूटेबल नहीं बैठती जिस प्रकार की आपको खांसी हो रही होती है। लेकिन जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपके खांसी के प्रकार को देखता है, उसको समझता है और उसी के हिसाब से आपको कफ सिरप प्रिस्क्राइब करता है, साथ में कुछ एडिशनल मेडिसिन भी प्रिस्क्राइब करता है। इस कारण आपकी जो खांसी है वो कुछ दिनों में ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये जो खांसी है वो कितने प्रकार की होती है, ये जो कफ है वो कितने प्रकार की होती है और उनकी जो कौन कौन सी मेडिसिन होती है, कौन कौन सी दवा होती है, उसको किस प्रकार से आप ले सकते हैं, उसका जो डोज होता है वो क्या होता है, उसके साइड इफ़ेक्ट क्या क्या हो सकते हैं, इन सब के बारे में आपको इस वीडियो में पता चलेगा। इसलिए ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को आप बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें, जिससे आपको खांसी के प्रकार के बारे में तथा उनके दवाओं के बारे में सही जानकारी मिल जाएगी। हेलो नमस्कार, मैं आशीष आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल हेल्थ रिफ्लेक्स में। जैसा आप जानते हैं कि चैनल एक स्वास्थ्य से संबंधित चैनल है। इसके अंदर आप लोगों को स्वास्थ्य संबंधित सारी जानकारी दी जाती है, जैसे कि आपको कौन सी मेडिसिन को कैसे लेना है, उसके इफेक्ट क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, उसकी कौन कौन सी डोजेज होती हैं, कुछ इन्वेस्टिगेशंस के बारे में बताया जाता है जिसको कराकर आप अपने बीमारियों के ग्रेड को जान सकते हैं, तथा साथ के साथ कुछ ऐसे लाइफ स्टाइल चेंजेस के बारे में बताया जाता है जिसको अपनाकर आप अपनी लाइफ स्टाइल को और भी बेहतर कर सकते हैं। तो जो भी लोग स्वास्थ्य से संबंधित वीडियो देखना पसंद करते हैं, मेरा उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक करना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली जो नई नई वीडियो है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग तक आसानी से पहुंच सकता है। खांसी मुख्यतः दो प्रकार की होती है, एक होती है ड्राई कफ और एक होती है वेट कफ। इसे हम सूखी खांसी और गीली खांसी के नाम से भी जानते हैं। और भी अन्य प्रकार की खांसी है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, वूपिंग कफ होती है, बार्किंग कफ तथा आपकी बर्निंग कफ। इन सब प्रकार की अलग अलग खांसियां भी होती हैं, लेकिन जो मेन खांसी आपकी दो प्रकार की होती है, एक गीली खांसी और एक सूखी खांसी। दोस्तों, जब आपको ड्राई कफ होती है यानी कि जब आपको सूखी खांसी होती है तो आप लोगों को कौन कौन सी मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है, आइए इसके बारे में बात करते हैं। ड्राई कफ में आपको दो प्रकार की मेडिसिन प्रिस्क्राइब की जाती है, एक होती है एंटी टशिव तथा एक होती है कफ सप्रेसेंट। जो आपकी ड्राई कफ के लिए जो सिरप होती है उसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन नामक जो कंपोनेंट होता है वो पाया जाता है, ये एंटी टशिव होता है। और जो आपकी कफ सप्रेसेंट यानी कि जो आपकी एंटी एलर्जिक जो मेडिसिन होती है उसके अंदर क्लोरफेनार्मिन नामक जो कंपोनेंट होता है उसको मिलाया जाता है। जब भी आप ड्राई कफ की सिरप लेते हैं उसमें आप देखेंगे कि उसके नाम के आगे डी नाम का सफिक्स जुड़ा होता है, इसे ही हम डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन नामक जो कंपोनेंट होता है उससे संबोधित करते हैं। यानी कि ये जो आपकी खांसी की सिरप है वो ड्राई कफ में यूज की जाती है। ड्राई कफ में यूज होने वाली जो सिरप है वो कई प्रकार के ब्रांड नेम से आते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि कई प्रकार के जो आपके ब्रांड नेम दिख रहे हैं, इस प्रकार की जो आपको सिरप मिलती है ये सब ड्राई कफ में यूज होती है। अलग अलग एरिया और अलग अलग डॉक्टर के हिसाब से ड्राई कफ का जो ब्रांड है उसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। बात कर लेते हैं ड्राई कफ के जो सिरप होते हैं उनके जो साइड इफेक्ट होते हैं वो क्या क्या होते हैं। जब भी आप ड्राई कफ सिरप का उपयोग करेंगे, अगर उसका साइड इफेक्ट होता है तो आपका जो एब्डोमिनल है यानी जो आपका पेट है वो अपसेट हो जाएगा, आपका पेट दर्द करेगा। और ये इसमें अंदर जो एंटी एलर्जिक दवा है जिसे हम क्लोरफेनार्मिन कहते हैं, उसकी वजह से आपको नींद भी आ सकती है। आइए बात करते हैं वेट कफ यानी कि जो आपको गीली खांसी होती है जिसके अंदर आपको बलगम निकलता है, उसके अंदर आपको कौन कौन सी सिरप प्रिस्क्राइब की जाती है। दोस्तों, ये जो वेट कफ वाली सिरप है यानी कि जो आपकी बलगम वाली जो खांसी आती है उसके अंदर जो सिरप प्रिस्क्राइब की जाती है उसके अंदर दो तीन प्रकार की जो दवाओं की कैटेगरी होती है उसका इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि म्यूकोलाइटिक होता है, एक्सपेक्टोरेंट होता है तथा जो ब्रांकोडायलेटर नामक जो भी कैटेगरी होती है उसकी जो मेडिसिन होती है ये वेट कफ वाली सिरप के अंदर मिलाई। दोस्तों, एग्जांपल के तौर पे ये जो आपको सिरप दिखाई दे रही है इसके अंदर टर्बुटालिन नामक कंपोनेंट है तथा ब्रोमहेक्सिन नामक जो कंपोनेंट है दोनों पाया जाता है, यानी कि दोनों का मिक्स कंपोनेंट होता है। तो जो आपके टर्बुटालिन है ये ब्रांकोडायलेटर होती है और जो आपका ब्रोमहेक्सिन है ये म्यूकोलाइटिक होती है। इसका ये मतलब होता है कि जो आपकी कफ है, कफ को ये तोड़ता है, कफ को तोड़ने के साथ साथ आपकी जो कफ जमा हो गई है इसको शरीर से बाहर निकाल। वेट कफ में जो भी आपको दवाई प्रिस्क्राइब की जाती है वो कई सारी कॉम्बिनेशंस में आ सकती है। इसकी जो दवा होती है वो कई सारी कैटेगरी की होती है, जैसे कि आप साल्ब्यूटामॉल, एम्ब्रोक्सिल का कॉम्बिनेशन देख सकते हैं, आप डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन, क्लोरफेनार्मिन तथा गुएनफेंसिन तथा अमीनो क्लोराइड का जो कॉम्बिनेशन होता है इसको भी आप वेट कफ की खांसी में इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, बात करते हैं कि जो वेट कफ में जो सिरप आपको प्रिस्क्राइब की जाती है, जो आप सिरप लेते हैं उसके क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। इसका जो साइड इफेक्ट होता है, आपके सर में काफ़ी तेज दर्द हो सकता है,
आपकी बीपी बढ़ सकती है, आपकी दिल की धड़कन बढ़ सकती है, आपको घबराहट, बेचैनी तथा आपके शरीर के अंदर कपकपाहट भी हो सकती है। लेकिन जो इसका साइड इफेक्ट होता है, जब आप दवा लेना बंद कर देंगे तो इसका साइड इफेक्ट भी धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं इसकी डोजेस क्या क्या होती है। ये जो एडल्ट डोज होती है इसके अंदर 5 ml से लेकर 10 ml तक दिन में 2 बार या डॉक्टर की सलाह पे दिन में 3 बार तक दिया जाता है। दोस्तों लास्ट में बात करते हैं कि आप कैसे पहचानेंगे, किन लक्षणों से आप पहचानेंगे कि आपको ड्राई कफ यानी कि सूखी खांसी हो रही है या आपको वेट कफ यानी कि बलगम वाली खांसी हो रही है। दोस्तों ये जो वेट कफ होती है इसके अंदर आपको बलगम निकलेगा। जब भी आप खांसेंगे तो आपके मुंह में कुछ चिपचिपा सा पदार्थ निकलेगा। आपका जो चेस्ट है उसमें से कुछ आवाज़ें आएंगी, घर घर सी आवाज़ आ सकती है, जिसके कारण आपको लगेगा कि आपके सीने में कुछ जमाव है, कुछ जमा हुआ है। तो ये इस प्रकार की खांसी अगर आती है तो आप समझ जाइए कि आपको वेट कफ हुआ है। और ये जो ड्राई कफ होता है इसमें न तो आपके मुंह में कुछ चिपचिपा पदार्थ आएगा, ना तो आपके चेस्ट में से कुछ आवाज़ आएगी, सिर्फ आपको सूखी खांसी आती है। जैसे कि आपको जब कभी भी एलर्जी होती है तो जो एलर्जी की कंडीशन में जो खांसी आती है वो ड्राई कफ होती है। आप स्मोकिंग करते हैं, स्मोकिंग करने के कारण जो आपको खांसी आती है वो ड्राई कफ की आती है। कभी कभी आपके लंग्स में सूजन हो जाती है जिसके कारण भी आपको ड्राई कफ आ सकता है। तो अब आप इस वीडियो को देखने के बाद तो समझ गए होंगे कि जो आप मेडिकल स्टोर से ऐसे ही जाके कफ सिरप ले लेते हैं और उसको उपयोग करने के बाद जो आपकी खांसी सही नहीं होती वो किन कारणों से सही नहीं होती है। जब आप सही खांसी के लिए सही सिरप का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी खांसी जरूर ठीक होगी। दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? अगर आप लोगों को खांसी से संबंधित, खांसी की दवाओं से संबंधित कोई भी जानकारी अच्छी लग रही हो तो आप कमेंट करके जरूर बताएं। किसी और अन्य टॉपिक में अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो उसको भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। इसी प्रकार की स्वास्थ्यवर्धक तथा मेडिकल से संबंधित वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल हेल्थ फ्लक्स को। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए रहो हेल्दी, जियो हेल्दी। जय हिंद।